ये है अपना इंटीमेशन डिस्पोजेबल हुड का पैकेज है। 10 पीसेस होंगे इसमें। अब मैं बताता हूँ इसे कैसे बनाना है। खोल लेना है पहले इसे सही तरीके से। इसका पैकिंग पूरा खोलने के बाद ये कुछ इस तरह से दिखेगा। पहले हमें एक पीस ले लेते हैं इसमें से। अब हम इसमें से पॉलिस्टर फिल्म होगा उसे निकाल के साइड में रख लेते हैं। अब हम इसे अगर ओपन कर इस तरीके से लगाएंगे तो ये कुछ इस तरीके से दिखेगा, एक बॉक्स की तरह। इसके बाद हमें जो साइड में पॉलिस्टर फिल्म लगा था उसको इसके टॉप ऊपर सही तरीके से फिक्स कर लेना है। कॉर्नर्स हमें बराबर लगाना है। पॉलिस्टर फिल्म को ऑलरेडी क्रीजिंग हुआ होगा, वो क्रीजिंग को कॉर्नर्स मैच करना है इस तरीके से, जैसे आप देख सकते हो। पॉलिस्टर फिल्म सही से फिक्स करने के बाद में इसे हम चिपका देंगे इस तरीके से। जैसे नीचे ऑलरेडी टेप होगा उसको निकाल कर चिपका देंगे, जैसे कि आप देख सकते हो। सामने से पूरा टेप निकालने के बाद इसे हम सही तरीके से चिपका देंगे, देख सकते हो आप। इस तरह से हम चिपका देंगे। इसी तरह से हमें चारों तरफ टेप निकाल के सही तरीके से चिपका लेना है। ये हमारा इंटीमेशन डिस्पोजेबल हुड पूरी तरीके से बन चुका है, जैसे कि आप लोग देख सकते हो। कंप्लीटली बन के तैयार हो चुका है ये।